वेलकम टू माय चैनल न्यू स्पार्क ऑटो इलेक्ट्रिकल वर्क्स। आज हम आए हैं श्री गजानन ऑटो व्हील्स कुमटापट्टा। यहाँ पे एक जीतो है, उसमें एरर आ रहा है। डीएफ का एरर बता रहा है नो स्टार्ट 120 किलोमीटर। ये एरर हम सॉर्ट आउट करेंगे। एरर आया है नो स्टार्ट 120 किलोमीटर। इसके लिए हम डीएफ पहले फिल करेंगे। इसमें डीएफ फिल किया है फिर भी एरर नहीं जा रहा है, 120 किलोमीटर बता रहा है। इसके लिए इसका काम हम iSmart से करेंगे। ये काम जो है महिंद्रा के जेन्युइन से ही होगा। हम जाएंगे जीतो BS6। इसके बाद हम जाएंगे AMS। इसमें DT से आ रहा है SCR इंडोसमेंट स्टार्ट 1। दूसरा और इसी से SCR इंडोसमेंट लेवल 2 एक्टिवेटेड। और थर्ड DT से SCR इंडोसमेंट स्टार्ट सेकंड इनको सेकंड। इसके लिए हमें जाना पड़ेगा रूट लाइन में। रूटीन्स में जाएंगे, उसके बाद जाएंगे SCR। हमें यहाँ पे टेस्ट लेना है। इसके लिए फर्स्ट बिलिंग टेस्ट करेंगे। यह आप हमें बताएगा प्री कंडीशन अचीव है क्या। यहाँ पे कोई अगर येलो या ऑरेंज में दिखाएगा तो जब तक वो कंडीशन अचीव नहीं होगी तो हमारी टेस्ट नहीं होंगे। उसके बाद करेंगे हम ओके। पहले हम करेंगे प्रेशर प्रिपरेशन टेस्ट। ये प्रेशर प्रिपरेशन टेस्ट स्टार्ट हो चुकी है। हमारा मोटर टक टक नॉइज़ करेगा। एक टेस्ट लिए कम से कम 30 सेकंड 1 मिनट तक वक्त लेगा ये। रूट लाइन सक्सेसफुली कंप्लीटेड। इसके बाद हम करेंगे एम्प्टी ऑफ SCR सिस्टम टेस्ट, चेक फ्री कंडीशंस। उसके बाद ओके यस बोलेंगे। उसके बाद मेक श्योर फर्स्ट पेज इज डन, ओके करेंगे। एम्प्टी ऑफ SCR सिस्टम टेस्ट स्टार्ट हो चुका है। ये भी कम से कम 1 मिनट का वक्त लेगा। ये एम्प्टिंग ऑफ SCR सिस्टम का टेस्ट हमारा सक्सेसफुल कंप्लीटेड हो चुका है। इसके बाद हम करेंगे दूसरा टेस्ट है DF लीक टेस्ट, चेक फ्री कंडीशंस। उसके बाद ओके यस करेंगे। उसके बाद ओके। वापस से हमारा DF का मोटर जो है टक टक नॉइज़ करेगा। यहाँ रूट लाइन इस रनिंग दिखा रहा है। उसके जगह अगर रेड में अगर कोई एरर आ रहा हो तो उसके रिलेटेड काम करना पड़ेगा। फिर आपका DF लीक हो सकता है, या तो फ्यूल मोटर का कुछ इश्यू हो सकता है, या डोजिंग मॉडल स्टक हो सकता है। इसमें कौन सी भी टेस्ट फेल हो जाते हैं तो ये 3 चीज़ चेक करना पड़ेगा आपको। ये DF लीक जो टेस्ट है ये ज़्यादा टाइम लेता है। कम से कम ये 2 से 3 मिनट लेगा। उसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगा। अगर हमारे लीक कहाँ भी DF लीक रहता है, मोटर के नॉब में रहेगा या फ्यूल जो DF सप्लाई का पाइप है वो अगर लीक हुआ तो ये टेस्ट फेल हो जाती है, अबॉर्ट हो जाती है। अगर अबॉर्ट हो गई तो हमें लीक चेक करना पड़ेगा, कहाँ पाइप बेंड है, कहीं मुड़ा हुआ है या लीकेज है, ये चेक करना पड़ेगा। ये टेस्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम नेक्स्ट टेस्ट करेंगे डोजिंग वाल ड्राई एक्शन टेस्ट करेंगे। ओके यस ओके
सक्सेसफुल। उसके बाद हम टेस्ट करेंगे DAF बैक फ्लो पंप टेस्ट करेंगे। चेक फ्री कंडीशंस, ओके, यस, ओके। ये टेस्ट के लिए कम से कम 1 मिनट का वक्त लेगा वो। DAF बैकफ्लो पंप टेस्ट रूट लाइन सक्सेसफुली कंप्लीटेड, ये कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हम अगला टेस्ट करेंगे। DAF मेटेड डोजिंग टेस्ट करेंगे। उसके बाद चेक प्री कंडीशंस, ओके, ओके। ये हम नेक्स्ट टेस्ट करेंगे DAF डोजिंग मॉड्यूल स्प्रे टेस्ट, चेक प्री कंडीशंस, ओके, यस, ओके। ये भी टेस्ट नहीं होगा क्योंकि इसके लिए प्री कंडीशंस अलग हैं। उसके बाद हम करेंगे SCR ऑटो EL टेस्ट, चेक प्री कंडीशंस, ओके, यस, ओके। ये टेस्ट हमारा चालू हो चुका है। रूट लाइन इज रनिंग। ये कम से कम 1 से 2 मिनट का टाइम लेगा। अभी कम से कम 1 मिनट हो चुका है हमारा, और 1-2 मिनट का वक्त लेगा ये। ये टेस्ट हमारा ये टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम बैक आएंगे। इसमें जो है सिर्फ 4 ही टेस्ट होंगे। फर्स्ट फिलिंग टेस्ट, प्रेशर की प्रेशर टेस्ट, MTI SCR सिस्टम टेस्ट, DAF लीक टेस्ट होगा, और उसके बाद सीधे SCR ऑटो OL टेस्ट होगा। ये 5 टेस्ट करने के बाद जो है हम बैक आएंगे। ये DTC अभी तक करंट में है, इसके लिए हमको कम से कम ये गाड़ी को 10 से 12 किलोमीटर ड्राइव करना पड़ेगा। अब हम निकलते हैं टेस्ट ड्राइव के लिए। अभी हम लेने जा रहे हैं टेस्ट ड्राइव इसका। अभी तक वो एरर वैसे ही है, DAF एरर, नो स्टार्ट, 120 किलोमीटर। अब हम ड्राइव करेंगे इसको सभी गियर्स में गाड़ी चलाना पड़ेगा। फर्स्ट में थोड़ा, सेकंड में थोड़ा, थर्ड में थोड़ा, हर एक गियर में गाड़ी चलेगा। और जब हम 4th गियर डालेंगे तो 50 का एक जैसा स्पीड रहेगा इसका। और कम से कम हमें इसी तरह से गाड़ी को ड्राइव कम से कम 10 किलोमीटर तक करना है। अभी तक हम इस गाड़ी को 3 किलोमीटर तक जगह चला चुके हैं। अगर आप भीड़ भाड़ वाली जगह पर चलाओगे तो ये जल्दी से रीसेट नहीं होगा। इसे एम्प्टी जगह पर चलाएंगे, 50 का स्पीड रहेगा अपना, 4th गियर में 50 का स्पीड रहेगा, तो 5-6 किलोमीटर के अंदर ही सेट हो जाएगा। अगर भीड़ भाड़ वाला जगह होगा तो ज़्यादा वक्त लेगा। हमने ये गाड़ी को 5 किलोमीटर चलाने के बाद ये जो एरर है वो जा चुका है, और हमारा प्रॉब्लम जो है सॉर्ट आउट हो चुका है। अब हम इसको स्मार्ट कनेक्ट करके इसका DAF लेवल चेक करेंगे। जितना DAF डाला हुआ है उतना किलोमीटर दिखा रहा है क्या नहीं, हम चेक करेंगे।
हम इसको सही से ड्राइव करेंगे तो ये एरर जो है 5 से 6 किलोमीटर में ही चला जाता है। अभी हम स्मार्ट कनेक्ट करके उसका DF लेवल चेक करेंगे। जितना फिलअप किया है उतना दिखाता है कि नहीं हम चेक करेंगे। यहाँ पे एरर हमारा जा चुका है। जो हमने DTC जाई थी अभी वो हिस्ट्री में जा चुके हैं। यहाँ से हम क्लियर फॉल्ट कोड करेंगे। एस फॉल्ट कोड्स हमारे डिलीट हो चुके हैं पूरे। EMS इश्यू में जाएंगे हम। यहाँ से हम राइट डाटा में जाएंगे। यहाँ पे SCR राइट 1 में जाएंगे। यहाँ पे अभी DF जो है हमारा 4699 किलोमीटर चलेगा ना DF है। हमने 10 लीटर फिल किया था, इसमें इतना ही किलोमीटर जाएगी गाड़ी है। हमारा DTC जो है हिस्ट्री में आया था वो क्लियर हो चुका है और हमारा एरर भी जा चुका है। इसके बाद हम करेंगे इसका रीजनरेशन। गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, रूटीन्स में जाएंगे, चेक प्री कंडीशंस। हमारी कंडीशंस एक अचीव नहीं है। करंट ड्रिवन साइकिल 30 सेकंड तक होना चाहिए। ये जो ऑरेंज है ये वाइट होने के बाद ये रीजनरेशन होगा हमारा। यहाँ से हम जाएंगे रूटीन में। रूटीन के बाद चेक फ्री कंडीशंस, यहाँ पे ओके करेंगे। ये पूछेगा यू आर श्योर वांट टू स्टार्ट सर्विस रीजनरेशन, प्रेस करेंगे। हमारा सर्विस रीजनरेशन स्टार्ट हो चुका है। इसके लिए कम से कम 27 मिनट का टाइम लगेगा। रीजनरेशन हमारा कंप्लीट हो चुका है। रीजनरेशन कंप्लीट होने के लिए 27 मिनट्स लिया है। रीजनरेशन कंप्लीट होने के बाद नॉर्मल स्टेज पर गाड़ी आ चुकी है।